हाय फ्रेंड्स, सलाम अलैकुम, नमस्कार, आदाब। दरअसल आप जो ये बच्चे देख रहे हैं, ये देखिए। दरअसल आप जो ये बच्चे देख रहे हैं, ये दरअसल इस जोड़े के। इसकी मैंने आपको पहले भी प्रोग्रेस दिखा था कि ये है वो जोड़ा। ये तो इसके ये बच्चे, ये 4 बच्चे इसने निकाले थे। ये देखिए, माशाल्लाह काफ़ी बड़े भी हो चुके हैं, अब मटकी से बाहर भी आने लगे। और ये जोड़ा वापिस अब इस मटकी में अंडे भी देने वाला है। इसके अंदर मैंने इसे 3 दिन से जाते हुए देख रहा हूँ मैं, थोड़ा थोड़ा। और आज इसने कंफर्म कर लिया है। ये देखिए, कुछ है तो नहीं, बाकी इसमें अंडे दे। दरअसल फ्रेंड्स, मेरे साथ एक दुर्घटना घटी है। ये देखिए, ये जो जोड़ा है फ्रेंड्स, ये जो मादिन ने जिसको मैंने बताया था कि ब्रीड कर दी, पर फ्रेंड्स किसी भी ऐसी मादिन से ब्रीड नहीं लेनी चाहिए जो ब्रीड किसी ना किसी तौर से, जो मादिन किसी ना किसी तौर से बीमार हो। उसे कॉलोनी में कभी उससे ब्रीड नहीं लेनी चाहिए। हाँ, अगर आप उससे ब्रीड लेना चाहते तो 1 बाय 1 के एज में वो बहुत अच्छी ब्रीड करेगी, पर कभी भी आपको कॉलोनी में ब्रीड नहीं लेनी चाहिए ऐसी मादिनों से। ये देखिए, कमज़ोर भी है, क्योंकि फ्रेंड्स ये अपने बच्चों को बचा नहीं पाती। उस जोड़े ने फ्रेंड्स, मैं कहीं गया हुआ था, उतनी देर में इसके अंदर जो ये 2 बच्चा आप देख लेते आपने, बिना वो मटके की सफाई करके वापस लगा दी। उस जोड़े ने इन दोनों बच्चों को मार दिया था। मैं उस वक्त भी वीडियो बनाने वाला था, पर उस वक्त मेरे पास फ़ोन नहीं था तो मैं नहीं बना सका। बाकी फ्रेंड्स, इस जोड़े ने इन दोनों बच्चों को मार दिया था। काफ़ी अच्छे बच्चे थे हेल्थ में तो, पर इसने मार दिया था। इसकी मादी ने मार दिया था, क्योंकि उसे इस में अंडे देने थे, इस वाली मटकी में। पर फिर उसने अंडे भी इस मटकी में नहीं दिए, फिर उसने ये मटकी चूज़ कर ली, जिस पे मुझे बहुत गुस्सा आया था फ्रेंड्स। पर अब क्या करें, मर गए। अब इस जोड़े को अगर मैं कहीं और शिफ्ट करूँगा तो मेरा ही नुकसान होगा, क्योंकि ये अब यहाँ पे सेट हुआ है। और यहाँ पे अब ये कोई जोड़ा वापस अंडे देने का मुझे लग रहा है नहीं। और फ्रेंड्स, इसके अलावा मैंने मटकियाँ भी आके निकाल दी है, देखिए आप। इधर की और इधर की मटकियाँ निकाल दी है मैंने। वो एक मटकी तो वहाँ पे पड़ी हुई, और एक ये यहाँ पे ऊंधी मार दी है मैंने। तो फ्रेंड्स, ऐसा मैंने करा है, और फ्रेंड्स मुझे बहुत दुख भी हुआ। अब फ्रेंड्स, मैं सोच रहा हूँ कि ये जो 4 बच्चे निकले, इसमें से 2 नर या 2 मादी ने बेच के, और फिर 2 नर 2 मादी ने किसी और के सेटअप से लियो, क्योंकि भाई बहन के जोड़े लगाने से मेरी ब्लड लाइन बहुत कमज़ोर हो जाएगी, और शायद तक भाई ये बच्चे भी ना निकाल सके। तो ठीक है फ्रेंड्स, बाय। आपको यही बताना था। और आप भी ऐसी मादिनों को कॉलोनी में ना रख के 1 बाय 1 केज में रखें। ऐसे फ्रेंड्स, मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, तो कॉलोनी में ऐसे हादसे तो होते ही है, पर जब ज़्यादा होने लग जाए, मेरे पास 2 ही पैर थे जिसमें से एक पैर ने दूसरे पैर के बच्चों को मार दिया, तो इसलिए फ्रेंड्स प्रॉब्लम हो जाती। इस पैर के फ्रेंड्स 3 बच्चे निकले थे, जिसमें से एक तो ये खुद ही मर गया था उन 2 बड़े बच्चों के नीचे दब के, और उन 2 बड़े बच्चों को इस मादिन ने बहुत बुरी तरीके से मार दिया था। मैं तो देख भी नहीं पा रहा था। तो ठीक है फ्रेंड्स, बाय। अब ये मादिन इसमें और